हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं हैंकी से मास्क बना रही हूँ अपने छोटे वाले बेटे के लिए, वो भी इजी घर पे। सब घर का ही सामान है। आप बिना सिलाई मशीन के घर पर मास्क बना सकते हैं आसानी से। तो ये देखिए वीडियो। यहाँ पे ये दोनों कपड़े ऐसे ही रख के, तो फिर हम यहाँ से 2 इंच का गैप छोड़कर फिर यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे ऊपर वाली साइड में, गोलाई वाली साइड पर। ये देखिए यहाँ मैंने निशान लगा दिया है। आप 1 या 2 इंच छोड़कर आप यहाँ पे निशान लगा सकते हैं। और फिर यहाँ पे इतना जो बचा है, इतना भी इसको भी हम सिल लेंगे।
और यहाँ पे देखना मैंने इसको ओपन कैसे किया है और कैसे सिलना है। तो पहले बार जब मैंने बनाया तो मेरे से भी गलती हो गई थी। तो इसको इस तरह से हमने मोड़ना है। ये जो 2 सिलाइयाँ दिख रही हैं उनको ऐसे बीच में रख कर फिर हमने यहाँ पे ऐसे सिलाई लगानी है। ये देखिए, आप इसको सिलाई से भी पक्का कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे हाथ से स्टिचिंग की है, तो मैं वो इसलिए आपको मैंने ये दिखाया है कि आप बिना सिलाई के भी ऐसे हैंड से अपने मास्क बना सकते हैं। और यहाँ पे जो मैंने वो 2 या 1 इंच का होल जो बिना सिलाई वाला जो छोड़ा था, वहाँ से मैं इसको ऐसे निकाल लूँगी। अगर आप किसी कॉटन में बनाओगे तो कॉटन के कपड़ों को अच्छे से आप इसमें प्रेस भी मार सकते हैं। तो मैंने इसमें प्रेस नहीं मारा है क्योंकि ये हैंकी था। तो मैंने सोचा बच्चे का सॉफ्ट लगेगा, इसलिए मैंने हैंकी का बनाया है। और उसमें फिर डिज़ाइन भी था स्पाइडरमैन का, तो इसलिए मैंने बच्चों के लिए ऐसे बनाया है। तो इसमें मैं प्रेस नहीं मारा है। आप प्रेस भी मार सकते हैं, तो प्रेस पर लग के ये और बहुत ब्यूटीफुल लगता है। तो ये देखिए, यहाँ पे जो अब ये जो हमने गैप जो छोड़ा था, इसको हम ऐसे हाथों से सिल लेंगे। ये देखिए, इसको अंदर करके ऐसे कुछ करके फिर हम इसको ऐसे सिल लेंगे। ये देखिए इस तरह। और यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दिखा रही हूँ। अगर आपके पास ये मोटे वाला इलास्टिक है तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। अगर पतली वाले है तो और अच्छी बात है। तो हम पतली वाली ही यूज़ करते हैं मास्क में। तो पहले मेरे पास नहीं थी, तो फिर मैंने पहले इसी का ही कर दिया था। फिर बाद में मैंने पतली वाली इलास्टिक ली थी, फिर उसको लगाया मैंने। तो मैंने दोनों इलास्टिक लगाने का तरीका समझा रखा है, उसको देखिए।
यहाँ पे हम गांठ लगा के इसको जो हमने फोल्ड किया है कपड़े को, उसके अंदर हम इसको ऐसे डाल देंगे। ये देखिए अब ये गांठ नहीं दिख रही है, तो कितना अच्छा लग रहा है। ऐसे गांठ नहीं दिखेगी और बच्चे को चुभेगा भी नहीं, वो उसके अंदर है। और ये देखिए हमारा मास्क बन के रेडी हो गया है। आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और हेल्पफुल लगी हो।